आपने अब तक जिंदगी में क्या सीखा है, आपका लाइफ लेसन? मेरे जिंदगी की 2 ही लेसन हैं। दूसरों के साथ वैसे ही बर्ताव करो जैसा आप चाहते हैं वो आपके साथ करें। आई थिंक वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, जो सबसे बड़ी बात यह है कि अपने साथ थोड़ा सा वक्त जरूर गुजारें, और स्पेशली जब कोई गलत बात या फेलियर आपको फेस हो, क्योंकि जिंदगी में फेलियर बहुत सारे मिलेंगे, सक्सेस बहुत कम मिलेंगे। उस वक्त सबकी सुनो, सबसे समझो, जो प्यार वाले हैं, जो दुलार वाले हैं, जो गुस्से वाले भी हैं, सबकी एडवाइस सुनो। लेकिन दिन में मैं ये कोशिश करता हूं कि 1.5 या 2 घंटे अपने साथ जरूर गुजारता हूं, चुपचाप से। लोग उसे मेडिटेशन कह सकते हैं, उसको साथ में बैठना कह सकते हैं, बट स्पेंड 2 आवर्स विद योरसेल्फ। अपने साथ दिन में थोड़ा सा वक्त जरूर गुजारें, क्योंकि आपसे बेहतर कोई भी नहीं।